معزز رکین جناب چیئرمین، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمتي إخوانا وكنت يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. آيات مباركة کا ترجمہ، میں پناہ مانگتا ہوں ساتھ اللہ کی شیطان مردود سے، شروع اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے، اور اللہ کی رسی کو سب مل کر مضبوطی سے تھامے رکھو اور آپس میں پھوٹ نہ ڈالو، اور اللہ پاک نے تم پر جو انعام کیا ہے اسے یاد تو رکھو کہ ایک وقت تھا جب تم ایک دوسرے کے دشمن تھے، پھر اللہ پاک نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا اور تم اللہ کے فضل سے بھائی بھائی بن گئے، اور تم آگ کے گڑھے کے کنارے پر تھے، اللہ پاک نے تمہیں اس سے نجات عطا فرمائی. اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنی نشانیاں کھول کھول کر واضح کرتا ہے تاکہ تم راہ راست پر آ جاؤ. وما علینا الا البلاغ المبین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. لیو اپلیکیشن. سینیٹر ڈاکٹر آصف کرمانی صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے بنا پر گزشتہ 294 اجلاس کے دوران مورخہ 11-15 نومبر اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے تھے، اس لیے انہوں نے تاریخ کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی ہے. کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے جی. سینیٹر محمد جاوید عباسی صاحب نے بعض نجی مصروفیات کے بنا پر مورخہ 1-3 جنوری کے لیے ایوان سے رخصت کی درخواست کی ہے، کیا درخواست منظور ہے؟ منظور ہے جی. وزیر برائے توانائی عمر ایوب خان نے اطلاع دی ہے کہ وہ بعض سرکاری مصروفیات کے بنا پر آج مورخہ 2 جنوری کو اجلاس میں شرکت نہیں کر سکے. آرڈر نمبر 2، وی مے ناؤ ٹیک اپ آرڈر نمبر 2. ڈاکٹر شیرین مزاری، منسٹر فار ہیومن رائٹس، مے موو آرڈر نمبر 2. تھینک یو چیئرمین. I wish to move that the Senate may discuss the annual report of the National Commission on the Status of Women for the year 2017, which was laid on the table of the House in January 2019. Thank you, madam. اس پہ جو بات کرنا چاہتے ہیں تو بعد میں مجھے لسٹ دے دیں سیکرٹریٹ کو، پھر اس پہ ڈسکشن کریں گے. جی آرڈر نمبر 3. آرڈر نمبر 3 ریلیٹس ٹو ڈسکشن آن دا فالوئنگ موشن مووڈ بائی سینیٹر محمد اعظم خان سواتی، منسٹر فار پارلیمنٹری افیئر، آن 1 جنوری 2020. اس پہ بھی پریزیڈینشل سپیچ پہ کوئی آج تقریر کرنا چاہتے ہیں؟ جی پہلے مشاہد اللہ خان صاحب بات کریں گے، پھر آپ کو دیتے ہیں. ہمارے سابق ایم این اے آجی عثمان بادینی صاحب تشریف رکھتے ہیں، ویلکم ٹو دا جی. مشاہد اللہ خان صاحب جی. Mm-hmm.
نامده و نسلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل میری تقریر ہونی تھی جو باوجو نہیں ہو سکی, تو آج اسی لیے پہلی تقریر ہو رہی ہے. کل پہلا دن تھا سال کا, تو میں بھی تمام اپنے یہاں جو بیٹھے ساتھی ہیں انہیں بھی اور پورے پاکستان کے لوگوں کو نئے سال کی مبارک دینا چاہتا تھا. کل نہیں دے سکتا, دے دیتا ہوں. اور نئے سال کو کیسے منانا ہے, کیسے نہیں منانا, یہ تمام لوگ سمجھتے ہیں, اپنے اپنے انداز سے مناتے ہیں. لیکن سائر لدھیانوی صاحب نے تین طریقے بتائے ہیں نئے سال کو منانے کے, وہ میں تین قطعے سنا دیتا ہوں آپ کو. پہلا قطعہ یہ ہے کہ پھوٹ پڑی مشرق سے کرنیں, حال بنا ماضی کا فسانہ, گونجا مستقبل کا ترانہ, بھیجے ہیں احباب نے تحفے, اٹے پڑے ہیں میز کے کونے, دلہن بنی ہوئی ہیں راہیں, جشن مناؤ سالے نو کے. اور دوسرا ہے کہ بھوکے زرد گداگر بچے کار کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, وقت سے پہلے جاگ اٹھے ہیں, پیپ بھری آنکھیں سہلاتے, سر کے پھوڑوں کو کھجلاتے, وہ دیکھو کچھ اور بھی نکلے, جشن مناؤ سال نو کے. اور آخری ہے کہ نکلی ہے بنگلے کے در سے ایک مفلس دہقان کی بیٹی, افسردہ مرجھائی ہوئی سی, جسم کے دکھتے جوڑ دباتی, جسم کے دکھتے جوڑ دباتی, آنچل سے سینے کو چھپاتی, مٹھی میں ایک نوٹ دبائے, جشن مناؤ سال نو. تو اب یہ لوگوں پہ منحصر ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, کیسے کرتے ہیں, کیا نہیں کرتے, کیونکہ انسان مختلف پیدا ہوئے ہیں اور مختلف تقاریر بھی کرتے ہیں, مختلف صدور بھی آئے ہیں. اس آج ہم صدر صاحب کی تقریر پہ بھی تقریر فرمائیں گے سارے لوگ آپ, جن میں میں بھی شامل ہوں. تو ایسے بھی صدر آئے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ فرنگی کا جو میں دربان ہوتا تو جینا کس قدر آسان ہوتا, اور میرے بچے بھی امریکہ میں پڑھتے, میں ہر گرمی میں انگلستان ہوتا, اور جھکا کے سر کو ہو جاتا جو سر میں تو لیڈر بھی عظیم الشان ہوتا, زمینیں میری ہر صوبے میں ہوتی, میں واللہ صدر پاکستان ہوتا. تو ان کی تقریر پہ آج ہم اظہار خیال کریں گے. باتیں تو بہت ساری ہیں, وقت کی قلت ہوتی ہے. میں تو آج کافی دنوں بعد تقریر کر رہا ہوں, شاید آپ تھوڑا سا مہربانی کریں گے مجھ پہ. کیا کہہ رہے ہیں؟ بہت ساری میں نے تقریریں کل بھی سنی, ویسے بھی اخباروں میں بھی دیکھتا رہتا ہوں, حکومتی نمائندوں کی گفتگو جو ہے ٹاک شوز میں بھی سنتا رہتا ہوں. ایک تو میں اس نتیجے پہ پہنچوں, میری بات کا کوئی برا نہ مانا, جھوٹ بہت بولا جاتا ہے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے. کریڈیبلٹی خراب ہو جاتی, آدمی سمجھتا یہ ہے کہ میرے جھوٹ کو لوگ سچ سمجھ رہے ہیں. کوئی سچ نہیں سمجھتا آج کل, جاہل ترین آدمی بھی اسے پتا ہوتا ہے جھوٹ کیا ہے اور سچ کیا ہے. اور پھر بہت سارے ریکارڈ موجود ہیں, ان ریکارڈ کو دنیا جھٹلا نہیں سکتی. مثلاً ایک بات میں نے سنی کہ جی ہماری اکانومی جو ہے وہ نگیٹو سے اسٹیبل ہوگی, یہ بات درست ہے, لیکن یہ آدھی بات ہے. جب یہ حکومت آئی تھی تو انہیں اسٹیبل وہ معیشت ملی تھی, اسی حکومت نے اس کو نگیٹو کیا اور پھر بعد میں اسٹیبل کیا. یہ اصل حقیقت ہے, آپ کو پتا ہے. ویسے سینیٹر ولید اقبال صاحب, چنگم نہ چبائیں جائیں باہر پینک کے آ جائیں, بڑا مہربانی. اسی طریقے سے بہت ساری باتیں.
इसी तरीके से मॉडीज की बड़ी बात हुई पिछले दिनों के, जी मॉडीज ने ये कह दिया, मॉडीज ने वो कह दिया, बिल्कुल कहा उन्होंने ही कहा है ना कि ये स्टेबल हो गई है, खुद ही नेगेटिव में की थी फिर स्टेबल कर दी, चले अच्छा है, ये भी कोई बुरी बात नहीं, अच्छी बात है। लेकिन उसी मॉडीज ने उसी रिपोर्ट में ये भी कहा है कि अगले साल इस मुल्क की इकॉनमी जो हम 5.8 पे देके गए थे वो 2.4 हो जाएगी, उसकी बात कोई नहीं करता, वो लिखा हुआ है उसके अंदर, पढ़ के देख ले, सारी दुनिया के पास मौजूद है। और इस तरह की बहुत सारी बातें हैं, असल में ये तो गोरख धंधा है ना आदाद और शुमार का, लेकिन वो कहते हैं ना कि जरा कुए और ये सब्सिडीज विड्रा करना ये अच्छी बात नहीं होती। सारी दुनिया की हुकूमतें अपने अवाम को रिलीफ देती हैं, सब्सिडीज की सूरत में देती हैं, और सब्सिडीज देना अच्छी बात है मेरे नज़दीक, इसलिए कि ये हुकूमतें, ये मईशतें, ये ब्यूरोक्रेसी, ये मुख्तलिफ अदारे, ये हैं किस लिए? ये अवाम को आसानियां देने के लिए, अवाम को मुश्किलात में डाल के अपनी आसानियां तलाश करने के लिए नहीं है। मतलब के कहते हैं देंगे, देते नहीं है। वो मैंने खा लिया कुछ जेब में, कम बुच्ची हुई फिर जोर से कमची पड़ी, अंगनाई में लौटे जो वो हमको हुई इतनी खुशी, गोया खजाना पा लिया। तो भाई वो वक्त ना आ जाए कि जब अंगनाई में लौटना पड़े, और वही अवाम जो आज जिनके मकान गिरा दिए गए हैं, जो महंगाई का शिकार हैं, जिनके बच्चे स्कूलों से उठ चुके हैं, जो फीसें देने के काबिल नहीं है, जो इलाज कराने के काबिल नहीं है, बल्कि जो दो वक्त का खाना खाने के काबिल नहीं है, उन्होंने जब अंगनाई में लौटाना है ना, तो फिर लग पता जाएगा। तो मैं इससे पहले कहना यह चाहता हूँ कि कोई फायदा नहीं है अपोजिशन को गालियां देने का, कोई फायदा नहीं है ये बात कहने का कि जी पिछली हुकूमत ने ये किया, वो किया, फलाना किया। एक रटी रटाई बात है जी 30,000 कर्जा हो गया। अब आप फिगर तो सही बताएं भाई, 6,000 बिल्कुल दुरुस्त है कि 2013 में था, उसके बाद 14,000 हो गया, फिर हमने 9,000 लिया, लेकिन ये कहते हैं 10 साल में, 15 साल में, जी 30 साल से, जबकि हमारी प्राइम मिनिस्टरशिप सिर्फ 9.5 साल की है, आप कहते हैं जी 40 साल से हम जैसे बैठे। मतलब ये गलत बात है ना, इसके इससे क्रेडिबिलिटी आपकी खराब होती है। फिर ये है कि हमने 9,000 कुछ सौ लिया, आपने 16 महीने में 11,000 से ज्यादा कर्जा ले लिया है। हम बता सकते हैं फिंगर टिप्स पे कि हमने कितनी चीजें बना के दी, हमने बिजली बना के दी है। आज क्रेडिट लेने वाले उनको ये सोचना चाहिए कि ये बिजली दी किसने, 2013 में तो नहीं थी बिजली, ये गैस दी किसने? आज सर्दियों के मौसम में बिजली नहीं है, बताइए मुख्तलिफ जगहों पे। तो इन बातों में सोच, अच्छा ये बात पता है ये मसाइल हल कब होंगे, जब आप अपनी इम्प्लीमेंटेशन टीमें बनाएंगे। इम्प्लीमेंटेशन टीम नहीं है आपके पास, वरना रोजाना ये कहने की जरूरत ना पड़ती कि पिछली हुकूमत ने ये कर दिया, पिछली ने बहुत अच्छा किया था, आप उतना ही करके दिखा दे आपकी वाहवाह हो जाएगी, आप लेकिन किया कुछ नहीं है ना, गिलास तोड़ा भरा है ना। इसके अलावा और बहुत सारी चीजें थी जिस पे बात हो सकती है। मैं एक इंतहाई अहम मसले पे बात करना चाहता हूं जनाबे चेयरमैन। एक इशू है जस्टिस फैज ईसा का, एक इशू है जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब का। अब इनके जो मसाइल और मामलात हैं, और खास तौर से शौकत सिद्दीकी साहब ने तो बाहर में जाके तकरीर की है, अब या तो उन्होंने सही कहा है या गलत कहा है, और अगर आप किसी फोरम पे इसको तय नहीं करेंगे तो लोग ये समझेंगे और हक बजानी भी होंगे समझने में कि शौकत सिद्दीकी ने जो कुछ कहा था वो दुरुस्त कहा था, या फैज ईसा ने जो कुछ किया है वो बिल्कुल ठीक किया है। तो मैं यहां पे इस सेनेट के इस ऐवान से आपसे भी गुजारिश करना चाहता हूं कि कोई ऐसा कमीशन बनना चाहिए ताकि ये फैसला हो जाए कि कौन सही है कौन गलत है, सेठ वकार ने दुरुस्त फैसला किया है या नहीं किया। मैं ये समझता हूं कि सेठ वकार ने एक तारीखी फैसला किया,
यहां पे हम बातें बहुत अरसे से कर रहे हैं, हमारे ये जो मौजूदा इमरान खान साहब हैं उन्होंने भी कहा कि उसने संगीन गद्दारी का उसके ऊपर, और एक दफा नहीं कहा, बार बार कहा। लेकिन अब उनकी कानूनी टीम जो है, जिसके बारे में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि इनकी डिग्रियां चेक करो, जो कि अभी तक चेक नहीं हुई, वो सारे परवेज मुशर्रफ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ये कितनी यानी कि अफसोसनाक बात है। और फिर उसके बारे में कैसी कैसी बातें की वजीर कानून ने, चीफ जस्टिस ऑफ पेशावर हाई कोर्ट का, और इंतहाई बहादुर और दलेर आदमी, और भी बहुत सारे उसने जबरदस्त फैसले किए। ऐसे लोग जो होते हैं वो माशरों के लिए इज्जत और इफ्तिखार का बाइस होते हैं। हम उनके पीछे पड़ गए हाथ धो के, तो कैसे चलेगी ये रियासत? रियासत ऐसे नहीं चलती, रियासत चंद अफराद जो हैं वो उनके किरदार से रियासत चलती। ये रोटी तोड़ कलंदरों की रोटियों से जो है वो रियासत नहीं चला करती, खाने पीने को बहुत कुछ मिल जाता है। तो मैं जनाबे वाला ये कहना चाहता हूं कि कोई कमीशन बनने का आप हुक्म सादर फरमाएं, ताकि पता लग जाए कि कौन सही कह रहा है कौन गलत कह रहा है, जिनके बारे में इल्जाम लगाएं या तो सही है या गलत है, और अगर गलत है तो फिर उस पर एक्शन होना चाहिए। लेकिन कोई फौरन फैसला करे, बहुत बड़े लोगों की बात है, मामूली लोगों की बात नहीं। इसके अलावा ये एक बड़ी तकलीफ दे बात हुई है चंद दिन पहले, ईरान, इंडोनेशिया, मलेशिया, तुर्की और कौन सा था जी, कतर, इनसे कमिटमेंट की गई, बल्कि बाकायदा प्लान बनाए गए कि जी हम इस तरह से करेंगे, ये करेंगे। मैं लंबी चौड़ी बात नहीं करना चाहता। उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस रख ली, उन्होंने कहा कि जी हम मीडिया के अंदर अपना चैनल बनाएंगे, इंटरनेशनल चैनल, बहुत अच्छी बात थी, खुशी की। और ये सारे तकड़े मुल्क हैं, और ये वो मुल्क हैं जिन्होंने कश्मीर के इशू पे पाकिस्तान की खुलेआम हिमायत की। लेकिन हमने ड्राइविंग उनकी की जिन्होंने कश्मीर के इशू पे हमारी मुखालफत की और हिंदुस्तान की हिमायत की, और उस मोदी को जिसको आप बुरा कहते कहते आपकी जबान नहीं थकती, उसको अपना हाइएस्ट जो है वो अवार्ड उन्होंने इनायत फरमाया। ये क्या हो रहा है? देखिए, या तो आप कहते ना कि हम आपकी कॉन्फ्रेंस में आएंगे, आप कहते ना कि हम आपके साथ हैं, लेकिन मतलब कि इतनी जल्दी आपने ले यू टर्न। हमने कब मना किया? हमारे मना करने से होगा भी नहीं, लेकिन वो होता ये है ना कि जो पीछे बैठा हुआ होता है वो ड्राइवर को जो कहता है वही करता है, वो कहता है इधर मुड़ जाओ, इधर मुड़ जाता है, उधर मुड़ जाओ, उधर मुड़ जाता है। तो यही हो रहा है यहाँ। एक बात, इसके अलावा और भी मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूँ, क्योंकि कश्मीर के ऊपर जो कुछ जो हमारी पॉलिसी है, क्या ये पॉलिसी पाकिस्तान को सूट करती है? हमने भड़के तो बड़ी मारी, भड़क मारने से तो मसाइल हल नहीं होते, तकरीरें करने से भी नहीं होते, लेकिन जब तक आप अमली तौर पर कुछ करके नहीं दिखाएंगे, आज 150 से ज़्यादा दिन हो चुके हैं, क्या किया हमने कश्मीरियों के लिए सिवाय एक तकरीर के? तो ऐसे नहीं होगा। कश्मीरी भी समझते हैं बहुत सारे, आप उनके जो लीडरों के बयान आ रहे हैं वो ज़रा सुन के देखें। गो मैं एक और बात इसके हवाले से करना चाहता हूँ कि आज इंडिया के अंदर जो सूरत हाल है बहुत सारी रियासतों में, अब तो दिल्ली तक में मतलब के एहतजाज हो रहा है, त्रिपुरा में एहतजाज हो रहा है, आसाम में हो रहा है, बंगाल में हो रहा है, छत्तीसगढ़ में हो रहा है, बिहार में हो रहा है, और जिन जिन जगहों पे उनके एक मखसूस कानून की वजह से एहतजाज हो रहा है, मैं उन एहतजाज करने वाले बहादुर लोगों को सलाम पेश करना चाहता हूं, इसलिए कि वो जमहूरियत के लिए, अपने हकूक के लिए बिला तख्सीस उन्होंने आंखों में आंखें डाल दी हैं इस हुकूमत की, इनको भुगतना पड़ेगा। बहरहाल, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारा भी तो कोई किरदार होना चाहिए, वो नजर आना चाहिए, वो किरदार नजर नहीं आ रहा। इसी तरह बहुत सारी बातें यहां पे लोग कर जाते हैं कि जी इवन फील्ड है तो फलाना है, तो भाई जब इवन फील्ड जो है
ये उन लोगों का है, दो तीन फ्लैट है मैंने देखे हैं वो, कि जो मतलब पैदा हुए थे तो अरबपति थे, और वो लोग कह रहे हैं जो उनसे पैसे लेते रहे हैं। लेकिन शौकत खानम को मैंने नहीं ये बात कही, ये इमरान खान साहब ने कहा ना, रिकॉर्ड में है, ये क्लिप मौजूद है कि 1989 में 50 करोड़ रुपए नवाज शरीफ ने शौकत खानम को दिए, जमीन भी दी और जितनी मशीनरी आई उस पर ड्यूटी भी माफ की। तो किसने बनाया फिर ये? आप कहते हैं आपने बनाया, आपने सिर्फ ये किया कि उसका जो बोर्ड बनाया उसमें सारे रिश्तेदार अपने डाल दिए जिनकी 6-6 लाख रुपए तनख्वाह है अभी तक, और फिर उसका कोई अकाउंट नहीं है। 107 अरब रुपया 3 बाजियों के पास से निकले तो कोई पूछने वाला है वो कहां का पैसा है? और मैं आपको इनकी बात नहीं कर रहा, मैं पूरी दुनिया में आजकल एक बाकायदा एक माफिया है, वो करता यह है कि सोशल वेलफेयर का एक छोटा मोटा सा कोई मतलब कि वो बना लेता है, कोई अस्पताल बना रहा है, कोई यतीम खाना बना रहा है, कोई कुछ बना रहा है, और उसके बाद जो वो चंदे इकट्ठे करते हैं हर रोज चंदे, कोई फिल्में दिखा देंगे, कोई अफ्रीका की दिखा रहा है कि बच्चा जो है उसे परिंदा उठा के ले जा रहा है, कोई इस तरह से लोगों को जज्बात से खेलते हैं, और उसकी आड़ में वो खूब दबा के चंदे, ये अरबों रुपए वैसे नहीं आ जाते किसी के पास, वरना ये बड़ा मुश्किल होता है इस तरह के अदारों को चलाना। फिर जिन लोगों ने असल में किरदार अदा किया 50-50 करोड़, आज से 30 साल पहले जरा सोचें 50 करोड़ की रकम कितनी बड़ी थी, किसने दी थी? नवाज शरीफ ने दी थी ना, और उसकी तख्ती भी लगाई गई थी जिसको बाद में तोड़ दिया गया। नवाज शरीफ ने शरीफ मेडिकल सिटी के लिए जो मशीनरी दरामद की उस पर पूरी ड्यूटी दी, उसकी जमीन अपनी खरीदी, इनका हर चीज फ्री का है। और ये नवाज शरीफ में कह रहे हैं इवन फील्ड कहां से आया, भाई आपने तो अपने घर के लिए प्लाट लिया उनसे, आप कैसे कह सकते हैं उनसे? आप तो बाद में भी, बहुत बाद में, मेरे सामने मैं मौजूद था सऊदी अरब में, वहां जाके आप चंदे मांगते रहे और दिए, इन्होंने दोनों भाइयों ने दिए अलग अलग दी, एक ने दिया तो कहा कि दूसरा क्यों नहीं देता, दूसरे से भी ले लिए, मुझे फिगर तक याद है। फिर आज आप किस मुंह से उनके खिलाफ बात करते हैं, मुझे समझ में नहीं आती। किसी के खिलाफ कोई पनामा किया, मुझे कोई जवाब दे ना, 456 आदमियों से उनका नाम है, किसके खिलाफ इन्होंने कोई एक्शन किया? नहीं किया ना, इन्होंने कहा था कि हम सबके खिलाफ करेंगे। नवाज शरीफ के खिलाफ मुद्दई बने, आज जब ऊपर जरा बोझ आता तो कहते हैं कि हमने ये केस नहीं बनाया, डरपोक कितने? भाई आप मुद्दई थे, और उस वक्त जो हुकूमत की सूरत हाल थी वो सारी दुनिया को पता है कि किस तरीके से हुकूमत के साथ जो कुछ हो रहा था, ना किसी वजीर की कोई सुनता था, कोई उसमें आप गए। मुझे बताया ना कि कितने लोगों के खिलाफ, और नवाज शरीफ के खिलाफ पनामा में आप उसको सजा नहीं दे सके। आपकी पार्टी का वर्कर साकिब निसार, उसने जाके अरशद जो है जज, उसको कहा कि नवाज शरीफ को हर कीमत पर सजा देनी है, जब वो सजा नहीं दे पा रहा था, उसकी भी वीडियो क्लिप मौजूद है, वीडियो सामने आ गई है, उस पर कोई कान धरने को तैयार नहीं है। बात यह है कि इस मुल्क के साथ जुल्म करना था, ज्यादती करनी थी, वो कर रही है। तो मैं अपने भाइयों और दोस्तों को, ये फिर बात यह है कि रियासत मदीना का नाम लेके ये सारी बातें हो रही हैं। रियासत मदीना बड़ा अफजल तरीन नाम है। रियासत मदीना में अगर उसकी हिस्ट्री पढ़ें तो उसमें ना कहीं हरीम शाह नजर आएगी, ना संदल खटक नजर आएगी किसी वजीर के साथ। ये रियासत मदीना के नाम को बदनाम करते हैं। आप तो रियासत कूफा से भी बदतर हैं, जो कुछ हरकतें हो रही हैं। रियासत मदीना में तो हजरत उमर फारूक खलीफा थे, उसमें सदर या वजीर आजम नहीं होता था, उसमें खिलाफत होती थी, चाहे वो हजरत उमर फारूक की हो, हजरत अबू बकर सिद्दीक की हो, हजरत उस्मान गनी की हो, हजरत अली की हो, या दीगर लोगों की हो। और फिर उनकी हिस्ट्री उठा के देखें कि वो करते क्या रहे, कितना रिलीफ देते थे वो आवाम को, अपने पेट काट के रिलीफ दिया करते थे। आज आप अपने पेट भरे जा रहे हैं और रियासत मदीना के नाम पर भर रहे हैं। साकिब निसार जैसे आदमी ने आपको
قرار دے دیا ہے صادق اور امین, اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ آپ کا بھی نام صادق ہے, میں تو کچھ بول بھی نہیں سکتا, اف اللہ ہم تو کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. تو بڑے بڑے صادق اور امین پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ, لیکن یہ اچھا ہوا کہ ثاقب نثار نے یہ کیا کہ جس کا جس کی جس کے جس کا نہ آگے ہے نہ پیچھے, جن کی جن کے جن کے جن کے اوپر کبھی کوئی دعا پڑھنے والا بھی نہیں ہوگا. آپ دیکھیے گا ان لوگ, یہ لوگ منہ چھپاتے پھیریں گے ساری زندگی. ان کو ذرا تھوڑا جی پلیز, یہ جب تقریر کریں گے تو میں نہیں بولوں گا ان کے. جی جی مجھے پتا, چانڈیو صاحب بیٹھے ہیں اور مولا بخش کے ساتھ بیٹھے ہوئے. جی جی ایسے ویسے تھوڑی بیٹھے ہوئے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ کم از کم یہ نہ کریں. مسلمانوں کے جذبات جو ہیں مجروح ہوتے ہیں. یہ جو ریاست مدینہ ہے یہ مذاق بات نہیں ہے. یہ اس طرح سے اس کا نام جو ہے, اس میں ایسے ایسے لوگ تھے جو اللہ کے نزدیک بڑے افضل ترین لوگ تھے, محبوب ترین لوگ تھے. آپ ان کا نام لے کے کر کیا رہے ہیں؟ یا کیا آپ نے, عوام رو رہی ہے, ان کے آنسو رکنے کا نام نہیں لے رہے. ان کے آپ نے مکان گرا دیے, ان کی آپ نے دکانیں گرا دی ہیں, ان کو آپ نے مہنگائی کے چکی میں پیسا ہے. آپ بجائے اس کے کہ آپ ریاست مدینہ میں تو لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ لانے کے لیے جو خلیفہ وقت ہوتا تھا وہ اونٹ کی مہار پکڑ لیا کرتا تھا اور غلام کو اونٹ کے اوپر بٹھا دیا کرتا تھا. آپ کس بات کی آپ ریاست مدینہ کو پڑھائے کبھی آپ نے؟ اس ریاست مدینہ سے پہلے وہاں پہ کیا ہوتا تھا؟ آپ نے نہیں پڑھا نا. اسی لیے آپ مطلب کہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. میں آپ کے توسط سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بڑائے مہربانی یہ ظلم نہ کریں, یہ زیادتی ہے میرے نزدیک. مشرف کے خلاف فیصلہ ہے. نواز شریف نے ہمت کی تھی نا, آرٹیکل 6 لگایا تھا. حالانکہ آپ نے سب سے کہا, آپ ہر کام یہ کہتے تھے کہ میں نے نہیں, سب سے پہلے میں نے ہی کیا. بھائی پرویز مشرف کی وجہ سے اگر پرویز مشرف کالن پاول کے ایک ٹیلی فون پہ ڈھیر نہ ہوتا تو 70,000 افراد, جن میں 10,000 ہمارے فوجی تھے اور 60,000 سویلین تھے, وہ اپنی جانوں کا نذرانہ انہیں نہ دینا پڑتا. ہماری اکانومی کو 100 ارب سے زیادہ کا نقصان پہنچا یہ پرویز مشرف کے ایک آدمی کے فیصلے کی وجہ سے. ڈھیر ہو گیا. اس نے کالن پاول نے جا کے کہا بش کو کہ میں نے تو 7-8 باتیں کہیں تھی, سوچ رہا تھا 2-3 مان لے گا تو کافی ہے, وہ ساری مان گیا. پھر آپ یہ دیکھیے ظلم کی انتہا دیکھیے. اس نے یہ کہا تھا, یاد میں آپ کو کراتا ہوں کہ جی ہم صرف لاجسٹک سپورٹ دیں گے, یہ ایگزیکٹ جملہ تھا اس کا, اور کچھ نہیں دیں گے. لیکن اس نے جیکب آباد اور شمسی ایئر بیس دے دیے جہاں سے 57,000 سوٹیاں ہوئی ہیں. B-52 امریکن جہاز جو ہے جنگی, جس نے جا کے ان طالبان پہ ان کے ٹھکانوں پہ بمباریاں کی جو ہمیشہ پاکستان کے ساتھ تھے, آج بھی پاکستان کے ساتھ ہیں. اور ان کے سفیر کو ملا عبدالسلام دیو, جس کو پاکستان نے تسلیم کیا تھا, اس پرویز مشرف نے ہزاروں سال کی تاریخ رقم کر دی کہ اس کو نہ صرف امریکیوں کے حوالے کیا پشاور ایئر بیس پہ, بلکہ اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ جب مجھے حوالے کیا گیا تو مجھے ننگا کر دیا گیا. تو میں نے ان سے کہا کہ یہ کیا کر رہے, ننگا کر کے اس کو حوالے کیا, یہ پاکستان کیا دنیا کی ہزاروں سال کی تاریخ میں؟ مجھے بتائیں مدینہ کی ریاست کی بات کرنے والے آج پرویز مشرف کا سپورٹ کر رہے ہیں نا. جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجاشی کے دربار میں ایلچی کو بھیجا تھا اور وہاں پہ کچھ ایشوز پہ بات ہوئی تو تھوڑے سے گرمی کھا گئے تھے نجاشی کے لوگ, تو نجاشی نے کہا تھا خبردار یہ سفارتکار ہے, اس کی ضمانت زندگی کی دینا میری ذمہ داری ہے, اور کسی نے اس کو انگلی نہیں لگائی تھی. ہم نے جا اٹھا کے مطلب کہ سفیر کو حوالے کر دیا, اور کس بے دردی کے ساتھ. پھر وہ جا کے گوانتانامو بے میں گیا. یہ سارا کچھ کرنے کے بعد کسی کو جرت نہیں ہوئی کہ اس کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ درج کرے. یہ محمد نواز شریف کو ہوئی.
अदालत में भी वो पेश हुआ। एक वक्त ऐसा भी आया जब अदालत में पेश जाते ही पहली दफा वो कुर्सी पे बैठ गए तो जज ने कहा खड़े हो जो बैठे कैसे हो तुम, और उसके बाद जो कुछ हुआ जिस तरीके से उन्हें बाहर निकाला गया वो सारी दुनिया के सामने है। लेकिन सेठ वकार ने जो फैसला किया चीफ जस्टिस पिशावर हाई कोर्ट ने, वो तो सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा, उसको कोई माने या ना माने। और मैं ये समझता हूं कि पूरी हुकूमत को खासतौर से इमरान खान को सपोर्ट करना चाहिए था ना उस सेठ वकार के फैसले को, या उनका वजीर कानून कह रहा है कि जी उसका दिमाग ही ठीक नहीं है। भाई इमरान खान साहब ने तो कहा था कि ये इसने संगीन गद्दारी का मुर्तकिब हुआ है और इसके खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलना चाहिए। आज उनका वजीर कानून क्या कह रहा है और वो खुद क्या कह रहे हैं। जनाब चेयरमैन आप जरा सोचिए कि ये फिर एक और इशू बड़ा अहम है, स्टूडेंट्स यूनियन की बात हुई, बड़े बड़े जुलूस निकले लाल झंडों के साथ और ये भी कहा गया कि सुर्ख है सुर्ख है एशिया सुर्ख है। हालांकि एशिया अब ना रूस में सुर्ख है ना चाइना में सुर्ख है, अल्लाह जाने कहाँ पे सुर्ख है। बड़ा पुराना सुर्ख दफन हो चुके हैं इस मुल्क में, और जिन लोगों ने पुराने सुर्खों ने वहाँ पे तकरीर की, तीन बंदों ने तकरीर की थी, मैं नाम नहीं लेना चाहता, उनमें से एक तो जेन्युइनली अभी भी है सुर्खा, लेकिन दो लिबरल हो चुके हैं, अमरीका का माल खा रहे हैं और लंबा चौड़ा खा रहे हैं, वो तकरीर कर रहे हैं कि ये एशिया सुर्ख है। भाई बात यह है कि स्टूडेंट्स यूनियन बहाल होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए, मैं उसकी दलील देना चाहता हूं। इसलिए होनी चाहिए कि आज जब हम बात करते हैं कि सियासत में बहुत ज्यादा करप्शन आ गई है, तो वो तो ठीक आई है ना। इसलिए ठीक आई है कि स्टूडेंट्स लीडर जो होता है वो टीन एज में जब लीडर बनता है तो फिर वो बहुत सारे कवायद से दूर अपने आप को इसलिए कर लेता है कि वो लीडर बन गया, अब यार ये उल्टे सीधे काम नहीं करने। इसी तरह से ट्रेड यूनियन थी, वकला थे उनकी बड़ी, यानी कि एक अच्छी रेपो थी। अभी कुछ अरसे से थोड़े से हमले शमले करने शुरू कर दिए, उनसे डर ही लगना शुरू हो गया, लेकिन ये असल में नर्सरीज थी जहां से लीडरशिप निकलती थी। हमने ये कह के स्टूडेंट्स यूनियन को कि जी लड़ाई होती है, भाई लड़ाई तो उसके बाद नहीं हुई जब आपने खत्म किया, आज तक हो रही है, बल्कि पहले स्टूडेंट्स यूनियनें होती थी, अब कौम परस्त तंजीमें हैं वहां पे, जो बड़ी खतरनाक बात है, और कत्ल भी होते हैं, सब कुछ होता है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि स्टूडेंट्स जो होते हैं उनकी एक खासियत होती है कि वो चूंकि कम उम्र होते हैं, उन्हें पैसे वैसे की जरूरत नहीं पड़ती, कोई इश्तहा नहीं होती, कोई लालच नहीं होता, तो वो करप्ट नहीं होते। स्टूडेंट लीडर करप्ट नहीं होता, इक्का दुक्का खैर बाहर माशरे में होते ही हैं, लेकिन आप आज भी पुराने लोगों को निकाल के देख लें कि जो स्टूडेंट लीडर थे वो बड़े उसमें रेयर कोई करप्ट हो तो, लेकिन हम करप्ट लोगों ने वो रास्ता रोका है, हमने उनको आने नहीं दिया, जिसका नतीजे में क्या हुआ, हेरोइन बेचने वाले भी पार्लियामेंट में पहुंच गए, बहुत सारे प्रॉपर्टी डीलर भी पहुंच गए, पहुंचना चाहिए। लेकिन जब पढ़े लिखे लोगों के हाथ से सियासत निकल जाएगी, जब निजाम जो है अनपढ़ों के हाथ में आएगा या उन लोगों के हाथ में आएगा जिनके जाति मफादात हैं, वो पार्लियामेंट में बैठे हुए, हर कमेटी में बैठे हुए, तो वो अपने अपने मफादात की बात करते हैं, कोई मिल ऑनर है, कोई जागीरदार है, कोई फैक्ट्री वाला है, कोई बिजनेसमैन है बहुत बड़ा, तो अपनी अपनी बात ठीक करेंगे। अगर स्टूडेंट लीडर बैठे हुए होते तो वो अपनी बात करते। ट्रेड आज ट्रेड यूनियन की क्या हालत है कि एक सरमायादार होता है वो हजारों लोगों को एक सेकंड लगाता है नौकरी से। आज भी आप देख लें तो नौकरी से निकालना हो ना, सुबह आप कहें ना पीआईए में, तो शाम से पहले पहले 5000 लोग निकाल देंगे, अभी भी निकाले उन्होंने, और बहुत सारी जगह पे ईरा के लोग निकले हैं, अभी 60-70 लेटेस्ट निकाले, वो बेचारे उन्हें अंदर ही नहीं जाने देते। तो ये इसलिए है कि उनकी कोई सुनने वाला नहीं, उनका कोई नुमाइंदा यहां पर नहीं बैठा हुआ, ना स्टूडेंट्स का नुमाइंदा बैठा हुआ, ट्रेड यूनियन का नुमाइंदा बैठा हुआ, जिनके नुमाइंदे बैठे हुए उन्हीं की हाकिमियत है, उन्हीं की ऐश है। तो अब मैं समझ गया आप क्या कहना चाह रहे हैं। अगर थोड़ा बहुत नहीं है टाइम तो मैं बैठ जाऊंगा। बड़ी मेहरबानी, 30 मिनट हो गए। कितने हो गए? 30 मिनट हो गए। चलें तो फिर आखिर में ये जो मैं बात कह रहा था
इससे मुंसलिक ये कह के बात खत्म करता हूं कि जहाने कोहना के मफलूज फलसफा दानों निजाम नौ के तकाजे सवाल करते हैं। ये शाराहें इसी वास्ते बनी थी क्या कि इन पे देश की जनता सिसक सिसक के मरे और जमीन क्या इसी कारण अनाज उगला था कि नस्ल आदम और हव्वा बिलक बिलक के मरे और मिले इसीलिए रेशम के ढेर बुनती हैं कि दुख्तराने वतन तार तार को तरसें और चमन को इसलिए माली ने खून से सींचा था कि उसकी अपनी निगाहें बहार को तरसें और जमीन की कुव्वत तख्लीक के खुदा बंदो मिलों के मुंतजिम और सल्तनत के फर्जंदो 50 लाख फसुरदा गले सड़े ढांचे निजाम जर के खिलाफ एहतजाज करते हैं नईफ होंठों से दम तोड़ती निगाहों से बशर बशर के खिलाफ एहतजाज करते हैं। A delegation led by Dr. Mubashir Tufail Chaudhry, President, Chamber of Commerce, United States of America, is present in the house. Welcome to the house, Dr. Sir. Senator Dr. Muhammad Ali Saif. Tashreef Rakhin ji, ye kal se chal raha hai. Aapko denge moka. Kal bhi, parsoon bhi, aap tayari kare, inshallah takreer karte rahenge aap. Ji, Saif sahab. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। चेयरमैन साहब, कल से जब इस इजलास का इस सेशन का आगाज हुआ तो बड़ी अच्छी तकरीरें सुनने को मिली। पाकिस्तान की तारीख के हवाले से जो बातें हुई मेरे लिए वो एक शौक था क्योंकि मैं शायद या तो कल रात को ही ख्वाब देखने लग गया था और सेशन में आकर भी मैं शायद सोया रहा और या शायद पाकिस्तान की तारीख रातों रात बदल गई। मैंने ख्वाब देखा बैठे बैठे जब तक तकारी सुन रहा था, मजा भी आ रहा था, तो उसमें मैंने ये देखा कि मुझे कल पता चला कि पाकिस्तान की जो आज बुरी हालत है, माशी हालात खराब हैं, सियासी अदम इस्तेकाम है, बैरूनी और अंदरूनी मसाइल हैं, इनका हल ढूंढने के लिए हमें दूर जाना नहीं पड़ता बल्कि इसका तो एक ही मुजरिम है, एक ही शख्स है और उसका नाम परवेज मुशर्रफ है। उसने पाकिस्तान को तमाम खतरात से दो चार किया, पाकिस्तान को कमजोर किया, पाकिस्तान के आईन को पामाल किया, पाकिस्तान के इदारों को कमजोर कर दिया, अदालतों को कमजोर कर दिया। मैंने यह भी देखा और यह काफी मेरे लिए दिलचस्पी का बायस था, मुझे यह भी ख्याल आया कि जैसे इस हॉल में, इस ऐवान में जो तकरीरें हो रही हैं, यहां पर विंस्टन चर्चिल, इब्राहिम लिंकन, डिजराइली, बहुत बड़े बड़े सोशलिस्ट रहनुमा, लेनिन, ट्रॉट्स्की, मार्क्स, एंगल्स, थाउस्की, फिर मुझे अचानक यह भी ख्याल आया और ख्वाब में मैंने देखा कि यहां पर इस्लामी इंकलाब के दाइयों की भी रूहें मौजूद है और वह भी तकरीरें कर रही हैं। इमाम हसनुल बन्ना शहीद, सैयद मोहम्मद कुतुब शहीद, मुझे नजर आया कि डॉक्टर जमालुद्दीन अफगानी भी कई मंडला रहे हैं। मुझे यह भी नजर आया कि यहां मियां तुफैल मोहम्मद जैसे बहुत बड़े बड़े सियासतदान किरदार वाले लोग भी मौजूद हैं। मैंने यह भी देखा कि इस मुल्क में बनने के बाद 1947 से 1956 तक जो आईन साजी में तातुल रहा वो हमारे सियासतदानों ने नहीं बल्कि फौजी जर्नेलों ने किया था। 1956 में हमारा कानून बनता है, 1947 में हम आजाद होते हैं। यह इतने अरसे का गैप भी शायद किसी मार्शल लॉ के दौर में हुआ, उस वक्त सियासतदान नहीं थे। चले खैर, फिर मैंने फास्ट फॉरवर्ड किया तो 1973 आ गया। 1973 में मैंने चेयरमैन साहब देखा और बड़ी दिलचस्प सूरत हाल देखी कि 1973 में एक आईन बनता है और जमहूरियत बनती है, लेकिन कुछ ही अरसे के बाद नेशनल अवामी पार्टी पर पाबंदी लग जाती है, उसके लीडरों को जेलों में डाला जाता है, वली खान जैसे रहनुमा को तशद्दुद किया जाता है, वो हैदराबाद जेल में रहते हैं, अब्दुल समद चकजई जैसे लोग वो जेलों में रहते हैं, मियां तुफैल मोहम्मद जैसे लोग, मौलाना मौदूदी साहब जैसे लोग, उनके खिलाफ केसेस बनते हैं। यह भी शायद कोई फौजी जर्नैल था उस वक्त जिसने ये हुकूमत की कर रहा था और जिसने ये सारे इकदाम किए। फिर मैंने देखा कि पेशावर में हयात खान
हयात मोहम्मद खान शेरपाओं को बम धमाके में उड़ाया जाता है, डॉक्टर नजीर जमात इस्लामी के रहनुमा थे उनको बहावलपुर में शहीद किया जाता है, मौलाना शमसुद्दीन शायद मैं अगर मेरी हफ्जा मेरा साथ सही तरह से दे रहा है तो जमीयत उलमा इस्लाम के एक रहनुमा थे जिनको से बलूचिस्तान में कत्ल कर दिया गया था। इल्जाम उस वक्त जो मुझे याद पड़ता था और जो मैंने तारीख में देखा था किसी फौजी पर नहीं लगा था बल्कि वो इल्जाम उस वक्त के वजीर आजम पर लगा था। उसके बाद एक और कत्ल होता है जिसमें एक अदालत उनको सजा भी दे देती है, बदकिस्मती से मैं उसकी तफसील में नहीं जाना चाह रहा क्योंकि मैं थोड़ा सा तारीख में कंफ्यूज हो रहा हूं और मैं आज इस वक्त कंफ्यूज हालत में ये बातें कर रहा हूं। फिर मैंने देखा कि फौजी हुकूमत आती है, तो फौजी हुकूमत जब आती है तो फौजी हुकूमत के इर्द गिर्द मैंने कुछ और चेहरे देखे, वो भी हमारे इस मुल्क के सियासतदान थे, उनमें भी बड़े बड़े नाम थे, वो उस फौजी आमिर के इर्द गिर्द मंडला रहे थे और बल्कि बास को वहां से मैंने उस नर्सरी से डेवलप होते भी देखा। और फिर उस फौजी आमिर के मरने के बाद मैंने देखा कि वो लोग 10-15 साल तक मुख्तलिफ शक्लों में उस मुल्क पे हुकूमत भी करते रहे। मैंने ये भी देखा कि एक दिन सुप्रीम कोर्ट पर कुछ लोगों ने जाकर जजिस को बड़े अच्छे तरीके से उनकी तारीफें की, उनको हार पहनाए। ये और बात है कि कुछ दीवारें टूट गई, कुछ गमले टूट गए, कुछ खिड़कियां टूट गई, कुछ दरवाजे टूट गए, लेकिन उनका मकसद उन जजेस को खराज अकीदत पेश करना था। वो चाहते थे कि वो बताएं कि आप इंसाफ के बहुत बड़े अलंबरदार हो और हम आपके साथ खड़े हैं। खैर, शायद मैंने फिर सोचा मैं शायद कंफ्यूज हूं क्योंकि मैं कल खासा थका हुआ था। फिर मैंने एक और चीज देखी, मैंने ये देखा कि मुख्तलिफ बड़े बड़े सहाफी जिनमें बड़े बड़े नाम है, उनमें से मैं एक का नाम लेना चाहूंगा, नजम सेठी साहब और कुछ और भी, उन पर भी जहां तशद्दुद किया गया, उनको गिरफ्तार किया गया। मार्शल लॉ तो नहीं था तो मैं भी हैरान हुआ कि किसने किया, तो मैंने सोचा शायद ये परिस्तान नाम का कोई मुल्क है और उसका कोई आमिर है जिसने ये काम किया है, मे भी उसने आवाज दबाने की कोशिश की क्योंकि परिस्तान तो जन्नत नजीर मुल्क था, उसके खिलाफ तो बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन बहरहाल कुछ लोगों ने शायद जुर्रत की। अब यही तारीख का सिलसिला शुरू होते होते आता है तो मुझे एक और शख्स याद आता है जिसने एक इदारा बनाया था जिसका नाम एहतसाब कमीशन था। उस एहतसाब कमीशन में उससे पहले की दौरे हुकूमत के जो लोग थे उनको ठीक ठाक रगड़ा लगाया गया। एहतसाब के नाम पर शायद वो भी किसी और ने किया था, कोई फौजी आमिर था उस वक्त या शायद कोई डिक्टेटर था। बहरहाल ये सब कुछ इस तारीख का हिस्सा था, मैंने तो किताबों में यही पढ़ा है, अखबारात में यही देखा है, लेकिन मेरा हाफजा कल मुझे थोड़ा सा सपोर्ट करने से कासिर था। उसके बाद एक और शख्स आया, परवेज मुशर्रफ। यकीनी तौर पर इस अदालत में जिस तरह की तारीख हमने अभी थोड़ी देर पहले और कल सुनी है, बड़ा खराब आदमी था, बड़ा उसने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया, उसने किरदार के लिहाज से भी बड़ा गंदा आदमी था, हर लिहाज से गलत आदमी था। शायद उसके कानों से आग के क्या कहते हैं धुएं निकलते थे, मुंह से आग निकलती थी। उसने इंसानियत का कत्लेआम किया। फिर मुझे याद आया कि अमेरिका से एक फोन आया और उसको कहा गया कि तुम, और वो ढेर हो गया। उस वक्त मुझे एक खिड़की मेरे जहन में खुलती है और मुझे 1990 में सदाम हुसैन का इराक नजर आता है। सदाम हुसैन ने इराक पर कुवैत पर हमला किया और कुवैत पे कब्जा कर दिया। उस वक्त शायद परिस्तान पर कोई फौजी डिक्टेटर उसकी हुकूमत थी क्योंकि उसने अमेरिका की हिमायत की और पाकिस्तान में लोग सदाम हुसैन की सपोर्ट में बात कर रहे थे, अमेरिका की इंटरवेंशन के खिलाफ मुजाहरे हो रहे थे, लेकिन परिस्तान के उस राजा ने जहाद का अलम बुलंद किया और अमेरिका को इनकार कर दिया था शायद कि नहीं, मैं तो इराक की ही हिमायत करूंगा और तुम्हें कोई हक नहीं है कि तुम 5000 मील से आके सऊदी अरब के मुकद्दस सरजमीन पर अपने फौजी अड्डे बनाकर इराक में इंटरवेंशन करो। नहीं, ये उम्मत मुस्लिमा का मामला है, इसमें हम आपको नहीं इंटरफेयर करने देंगे। शायद ऐसा हुआ हो, बहरहाल अगर मेरा हाफजा मुझे धोखा नहीं दे रहा। उसके बाद मैं आता हूं कि ये सब कुछ होता रहा, सब कुछ होता रहा, अजीब अजीब फैसले भी अदालतों से उस वक्त आए थे। मैंने पाकिस्तान की अदालतें, तो मैं तो पाकिस्तान में रहता था लेकिन मेरे ख्याल में शायद वाकया पाकिस्तान का हो रहा था, पाकिस्तान की कोई अदालत थी जिसने भुट्टो साहब को एक केस में कत्ल कर दिया, वो सजा दे दी कत्ल में कि, और उनको शहीद करवा दिया, फांसी दे दी। उसके कुछ सालों के बाद उसी पाकिस्तान के उस अदालत के एक जज ने खुद कह दिया कि नहीं, ये तो गलत हुआ था, वो चीफ जस्टिस रहा था इस अदालत का, उसका तो कहीं जिक्र मैंने फिर नहीं सुना कि किसी ने उस पर एतराज किया हो। उसके अलावा मैंने ऐसे भी केसेस देखे हैं कि जिसमें जनरल जिया की मार्शल लॉ को जो है वो किया गया,
जस्टिफाई किया गया, लीगलाइज कर दिया गया, वो फैसले भी शायद किसी और मुल्क के थे। लेकिन एक चीज जो मुझे मेरे जहन में आ रही थी कि यार ये तो हमारी तो बड़ी गंदी तारीख है, अब यहां तो ऐसी बात नहीं है, तो मेरे भाई बैठे हुए हैं, बड़े बड़े आईनी रहनुमा बैठे हुए हैं, एहतसाब कमीशन भी किसी और ने बनाया था, अब हमारे रहनुमाओं ने तो नहीं बनाया था, वो तो फौजियों ने बनाया था। हां हां सर, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात एक और सामने आई, अभी थोड़ी देर पहले स्टूडेंट यूनियंस की बात की गई, मुझे तो याद पड़ता है, मैं खुद तालिब इलम था खैबर मेडिकल कॉलेज पिशावर का, इस्लामी जमे तलबा से मेरा ताल्लुक था, और पीपल्स फेडरेशन के साथ हमारी लड़ाई हुई जिसमें एक बेचारा तालिब इलम जो है वो उसकी डेथ भी हो गई। उसके बाद जनरल जिया ने स्टूडेंट्स यूनियंस पे पाबंदी लगा दी, ये 1984 की बात है, और 1984 से लेकर आज तक 2019 तक इस मुल्क में स्टूडेंट यूनियंस बंद है, पाबंदी है। मुझे शायद तारीख को रीड करने में गलती हो रही है, लेकिन जब मैं देखता हूं तो मुझे याद आता है कि जो है जो बुराइयां हैं उनका खमियाजा था कि जो स्टूडेंट भुगत रहे हैं। लेकिन फिर मैंने एक और चीज भी देखी चेयरमैन साहब, और वो ये देखी कि जब मुशर्रफ जैसा डिक्टेटर, जालिम, जाबिर, फासिक, फाजिर आता है और हुकूमत लेता है, तो जो फरिश्ते थे वो तो मुल्क से चले गए थे, जाहिर है उन्होंने तो फिर ऐसे मुल्क में नहीं रहना था, ये तो फिर दारुल अमन की बजाय दारुल सलाम की बजाय दारुल हर्ब हो गया था, क्योंकि या तो कुफार की हुकूमत आ गई थी। लेकिन मैंने चंद सियासी रहनुमाओं को उनके इर्द गिर्द भी देखा, शायद वो परिस्तान के किसी पॉलिटिकल पार्टी के रहनुमा थे जिन्होंने उसका साथ दिया। मैंने देखा कि उसी परिस्तान की एक अदालत ने उसके हर हुक्म को जस्टिफाई किया। अगर किसी को नहीं पता तो मैं जरूरत नहीं समझता, लेकिन मेरे ख्याल में यह तारीख का हिस्सा है। बहरहाल कई फैसले ऐसे आए जिसमें परवेज मुशर्रफ के मार्शल लॉ को, 12 अक्टूबर के मार्शल लॉ को भी जस्टिफाई कर दिया गया, बाकी चीजों को भी कर दिया गया। लेकिन बहरहाल चूंकि यह परिस्तान है और परियां बहुत खूबसूरत होती हैं, तो इसलिए हम खूबसूरत चीजों की बात करते हैं, हम बुरी चीजों की बात नहीं करते। हम यही कहेंगे कि हम जमहूरियत पसंद हैं, हमने हमेशा जमहूरियत का साथ दिया, हमने हमेशा उसूलों पर कभी सौदेबाजी नहीं की, हमने हमेशा बड़े मकासद के लिए जो है जेलें भी काटी, सजाएं भी दी ली, हमने कभी कंप्रोमाइज नहीं किया। तो जाहिर है कसूर मुशर्रफ का हो गया, लेकिन उसके बाद एक एनआरओ हुआ, वो भी पता नहीं किसके साथ हुआ, किसने किया, किसने बेनिफिट लिया चेयरमैन साहब, मेरे ख्याल में शायद मुझे नहीं पता। लेकिन चेयरमैन साहब एक मिनट देखे, मैंने कहा आपको याद दिलाऊं, ख्वाब से अब बेदार हो जाए, तो बस मैं अब जाग गया हूं, लेकिन अभी तक मेरे ऊपर वो ज़हन पे ख्वाब का असर है, मेरे लाशऊर पे। फिर इस तरह हुआ था कि मुझे कुछ एक बंदा और भी याद आया, एमल कांसी नाम का, जिसको अमरीका के हवाले किया गया था। कल हमारी बहन आफिया सिद्दीकी के हवाले से बड़ी बात हुई, यकीनन हुआ होगा मुशर्रफ साहब ने शायद डॉलर लेके जेब में डाल लिए होंगे, पता नहीं स्टेट क्राफ्ट में, मुझे नहीं पता, मेरा तो इतना तजुर्बा नहीं है, थोड़े से अरसे के लिए वजीर रहा हूं, लेकिन वैसे स्टेट क्राफ्ट में मुझे नहीं समझ आती कि जब आप किसी को हैंडओवर करते हैं तो वो डॉलर आपको वो आके बैग में देते हैं या कैसे देते हैं। बहरहाल हो सकते हैं उसने लिए हो, लेकिन बहरहाल एमल कांसी भी एक पाकिस्तानी का शहरी था और उसको तो वहां सजाए मौत हो गई थी। आफिया बहन तो हमारी अभी भी जिंदा है और अल्लाह उसको जिंदगी भी दे और पाकिस्तान वापस भी लेकर आए है। एनीवेज मैं ये डिस्टॉर्शन ऑफ फैक्ट्स की बात कर रहा हूं, डिस्टॉर्शन ऑफ हिस्ट्री की बात कर रहा हूं, शायद ये इस्तेलाह मेरे लिए हो, बाकी लोग शायद उसको ना समझते हो। अब मैं जरा एक और आखिरी चीज पे आना चाह रहा हूं कि यहां पर बड़ी उससे बात की गई कि जी जो सेठ वकार साहब हैं उनका फैसला जो है वो सुनहरी हरूफ से लिखा जाएगा, यकीनन लिखा जाएगा, यकीनन लिखा जाएगा, लेकिन सुनहरी हरूफ से तो नहीं, अलबत्ता शर्मिंदगी के अंदाज में और अल्फाज में लिखा जाएगा कि उसने पाकिस्तान के आईन को पढ़े बगैर, उन अदालतों को पढ़े बगैर, उनके फैसलों को पढ़े बगैर जिन्होंने यह कहा है कि इस तरह के हालात में, इस तरह के अंदाज में सजाए मौत नहीं दी जा सकती, ना उस पर अमल किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान में चूंकि कानून हमारे मोम की नाक जैसे चेंज होती है, किसी मुजस्मे की उस तरह होती है, तो इसलिए यहां भी चेंज हो गई, कोई मसला नहीं है, बाज लोगों को खुशी हो रही है तारीफें करने की, लेकिन मैं उनको भी खाफी गफलत से बेदार करना चाहता हूं और उनको यह बता देना चाहता हूं कि यह ख्वाहिश उनकी ख्वाहिश ही रहेगी। परवेज मुशर्रफ को ना तो कोई ऐसी सजा दे सकता है और ना कोई देने के लिए अभी तक पैदा हुआ है। अब रह गई बात और मैं परवेज मुशर्रफ का बड़ा बबांगे दोहल, मेरे मुखालफत में अगर किसी ने कहना है जरूर वेलकम, मैं उनकी सपोर्ट में बात करूंगा। परवेज मुशर्रफ जो मुजरिम था ही नहीं, उसने आईन से कोई गद्दारी नहीं की, उसके खिलाफ केस भी सियासी था, उसको सियासी अंदाज में चलाया गया, अगर सियासी अंदाज में ना चलाया जाता तो उसके साथ तमाम जजेस को भी फिर कटेरे में खड़ा करना था, उसके साथ फिर तमाम उन लोगों को भी कटेरे में खड़ा करना था जिन्होंने उसके इस इकदाम की तौसीक की, लेकिन आप किसी से शायद डर रहे थे
اور اس ڈر کو ہم نام دیتے ہیں مصلحت کا، سیاسی مصلحت کا. آپ نے شاید مصلحت سے کام لیا. آج بھی آپ چونکہ بغض کسی اور کے خلاف رکھتے ہو، اس لیے اس ایوان میں کھڑے ہو کے پرویز مشرف کا نام لیتے ہو. اگر ہے واقعی اتنا کردار ہے، واقعی جمہوریت کے شہید ہو، واقعی جمہوریت کے غازی ہو، تو پھر کھلا ان کا نام لو جن کا نام لینے سے کتراتے ہو. میں بتاتا ہوں وہ کون ہے جن کی طرف آپ اشارے کرتے ہو. جب آپ پرویز مشرف کی بات کرتے ہو تو دراصل آپ پرویز مشرف کا نام نہیں لیتے ہو. پرویز مشرف کے ساتھ تو بیٹھ کے آپ نے کمپرومائزز کیے. اس کے دور میں تو آپ پارلیمنٹ کے ممبر رہے، اس کے دور میں تو آپ کے لوگ حکومتوں میں بھی شامل رہے جو آپ سے چھوڑ کے چلے گئے تھے، اور آج پھر آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے. لیکن حقیقت یہ ہے، اور حقیقت یہ ہے، یہ تاریخ ہے کہ آپ اس کا نام نہیں لیتے ہو، لیکن غصہ ان پہ اتارتے ہو، جوتا ان کی طرف مارتے ہو. اور وہ پاکستان کی فوج ہے جس کی جن سے آپ ڈر کر پرویز مشرف کو بار بار سر نہیں، میں دیکھیں جو باتیں کی گئی میں انہیں پہ ہی بات کر رہا ہوں. اصل میں سیٹ وقار صاحب نے پرویز مشرف، اس کو پتہ ہے وہ پرویز مشرف کو ٹچ بھی نہیں کر سکتا اس کا یہ فیصلہ، لیکن اس نے کسی اور کو سنانے کے لیے فیصلہ کیا. آج آپ اس کے فیصلے کی تائید کر رہے ہو. مجھے یہ بتاؤ کہ میرے ایک دوست نے یہاں پر بات کی، کیا ہم اس بات سے انکار کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ اور اگر ہم مسلمان ہیں تو کیا ہم اسلامی شریعہ کو ماننے سے انکار کرتے ہیں؟ اور اگر ہم اسلامی شریعہ کو ماننے سے انکار نہیں کرتے تو مجھے یہ بتایا جائے شریعت کی کس روح سے، کس نص سے جو ہے آپ یہ چیز ثابت کرتے ہو کہ اس طرح کی سزائے موت کو آپ نہ صرف گلوریفائی کرتے ہو بلکہ اس کو سپورٹ بھی کر رہے ہو. تو میرے خیال میں بات پرویز مشرف کی غداری کی نہیں ہے، بات جمہوریت کی نہیں ہے، بات آپ کے اپنے ذاتی تعصب، اپنے گروہی مفادات، اپنے لیڈروں کو خوش کرنا، اپنی پارٹی کے حوالے سے خوشی کی وہ کرنا، ایسی بات کرنا جس میں آپ کی اپنی پارٹی کی پالیسی کی عکاسی ہوتی ہے، قومی اور جمہوری سوچ کی عکاسی نہیں ہے. ہاں لبادہ ضرور آپ نے اس کو جمہوریت کا پہنا دیا ہے، ٹھیک ہے پہناتے رہیں. اس سے ایک ہی کام ہوگا کہ شاید آپ خود مطمئن ہو کر اس ہال سے تو چلے جاؤ گے، لیکن میرے خیال میں عوام آپ ہم سب کو جانتی ہے، عوام مجھے بھی جانتی ہے، عوام آپ کو بھی جانتی ہے، اس لیے ہم عوام سے نہیں چھپ رہ سکتے اور تاریخ سے بھی نہیں چھپ سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پاکستان میں سر کون سا ایسا سیاست دان ہے جو یہاں عوام کی بات کرتا ہے. پرویز مشرف، پرویز مشرف یار 15 سال ہو گئے اس کو گئے ہوئے، اب تو یہ حکومت تمہارے ہاتھ میں ہے، تم نے کون سا تیر مار لیا؟ جو اس نے غلط کام کیا تم نے کیا ٹھیک کر دیا؟ اس کو کچھ بھی نہیں کیا. اس کے بعد جو جج پاکستان کی عدالت کا یہ فیصلہ کرتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں آج شاید ہی کوئی جج ایسا ہو سکتا ہے کہ جو رات کو سکون کی نیند سوتا ہو، اس لیے کہ پاکستان میں انصاف کے ساتھ ہر روز جو قتل عام انصاف کا ہر گلی اور محلے میں ہوتا ہے، ہر چھوٹی سے اور بڑی سے اور چھوٹی عدالت میں ہوتا ہے. مجھے یہ بتاؤ کون سا ایسا جج ہے کہ اگر وہ باضمیر ہے تو وہ رات کو آرام سے سو سکتا ہے؟ کوئی نہیں سو سکتا، لیکن سو رہے ہیں، مراد بھی لے رہے ہیں، فیصلے بھی کر رہے ہیں. لوگ اپیلوں کے دوران کی اپیلیں پینڈنگ ہوتی ہیں، ان کی سزائے موت پہ عمل ہو جاتا ہے. سپریم کورٹ کے کس جج نے یہ کہا ہے کہ لے کر آؤ اس بندے کو جس نے اس کی سزائے موت پہ عمل کروایا اور اس کے ایگزیکیوٹ کروایا؟ کسی نے بھی نہیں پوچھا. اس لیے میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس حمام میں ہم سب وہی ہیں جو ہم ہوتے ہیں، اس لیے فار گاڈ سیک اپنے آپ کو بھی دھوکہ نہ دو، قوم کو بھی دھوکہ نہ دو، کیونکہ کل اپنے اس ایک لفظ کا جواب اور حساب تمہیں اللہ کو دینا ہے، ہم سب نے اللہ کو دینا ہے. میں اگر حکومتی بینچ پہ بیٹھ کے جھوٹ بولوں تو بھی مجھے اس کا جواب دینا ہے، اور اگر آپ اپوزیشن میں بیٹھ کے صرف بغض مشرف میں یا بغض کسی ادارے میں بات کرتے ہو تو میرے خیال میں آپ کو بھی شاید اسی تھینک یو سینیٹر صاحب، اس لیے ضمیر کی آواز پہ بات کرو اور کہانیاں چھوڑو. سینیٹر بہرامن خان تنگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیصل کہاں ہے؟ چلے نہیں ہے وہ. جناب چیئرمین صاحب تھینک یو سو مچ. کل آغاز تو فواد چودھری کا بہت اچھا رہا، اور میرے خیال میں ہمیں سب کو سوچنا چاہیے کہ پولیٹیکل سکورنگ اور پرسنل پاپولیٹی کے لیے اس ایوان کو استعمال نہ کرے. لیکن اس کے بعد ہمارے ایک معزز ساتھی نے بہت کچھ کہا تھا، آج میں سوچ رہا تھا کہ میں ان کو کچھ تھوڑی سی دکھاؤں، لیکن میں بھی نہیں چاہتا ہوں کہ پھر وہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسی ڈسکشن میں اپوزیشن کو، آنریبل سینیٹرز کو، ایم این ایس کو انوالو رکھیں تاکہ عوام کی ان ایشوز پہ ہم بات نہ کر سکے.
اگر بے عزتی ہوتی ہے تو عمران کی ہوگی، اس کی فیملی کی ہوگی، اور یا عوام کی ایشوز کی توجہ دوسری طرف ہٹ جائے گی. تو میں چاہتا ہوں کہ میں کنسٹرکٹیو ڈسکشن کر لوں، اور جو سپیچ میں جو اس کتاب میں لکھا گیا ہے میں جناب چیئرمین صاحب پیج وائز اور سیکشن وائز اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. آپ مجھے 35 منٹس دیں گے، میں ریکویسٹ کرتا ہوں 35 منٹس. تو یہ انشاءاللہ بعد میں آپ کو دیتے ہیں، آج اپنی کوئی اور تقریر نہیں کریں، تو یہ ابھی اس کے لیے لسٹ آپ دے دیں، بعد میں کریں گے اس پہ. تھینک یو، بیٹھ جائیں جناب چیئرمین صاحب. جی چلو، آپ کی مرضی، جتنا آپ دینا چاہتے ہیں. جی جناب چیئرمین صاحب، پیج فرسٹ پہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کہہ رہے کہ یہ میرا عینی فریضہ ہے کہ میں حکومت اور پارلیمان کی کارکردگی پہ نظر رکھوں، اور جہاں ضرورت ہو آئین و قانون کے مطابق اس کی رہنمائی کروں. جناب چیئرمین صاحب، پریزیڈنٹ آف پاکستان کو 120 دنوں میں اس آئین اور پارلیمان کی طرف توجہ نہیں تھی؟ جیسے میرے بھائی صاحب نے کہا تھا کہ وہ بھی خواب ہر گوش میں تھا، کیا ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ پارلیمانی روایات میں میں نے آئین کی دستور کے مطابق نیشنل اسمبلی کی اور سینٹ کے اجلاس کو 120 دنوں میں بلانا ہے؟ آج کس چیز پہ نظر رکھے ہوئے ہیں؟ اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ واقعی صحیح کہہ رہے ہیں کہ جمہوری روایات میں، جمہوری دستور میں آئینی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے میری ریسپانسبلٹی پروفیشنل، پولیٹیکل، مورل، ایتھیکل بنتی ہے، تو پھر میں نے 120 دنوں میں اجلاس بلانا تھا جو کہ نہیں ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب چیئرمین صاحب، پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اپنی آئینی ذمہ داری پوری نہیں کی، اور اس لیے نہیں کی ہے کہ ان کی کچھ مصلحتوں کا شکار ہے. وہ اس وقت ایز اے پریزیڈنٹ آف پاکستان ان کے رول کو ہم اس نظر سے دیکھتے ہیں کہ وہ کسی کی ٹیم کا حصہ ہے، لیکن چیئرمین صاحب ایسا نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آئین و قانون کے مطابق اس حکومت کی رہنمائی نہیں کر رہی ہے، اور اس نے اپنے کردار سے ثابت کیا. جناب چیئرمین صاحب، صفحہ نمبر 1 پہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کہہ رہے ہیں کہ مقبوضہ جموں کشمیر کے حوالے سے کی گئے اقدامات پر حکومت پاکستان اور عوام اپنی شدید درد عمل کا اظہار کرتے ہیں. بالکل میں اگری کرتا ہوں اس سینٹنس سے کہ پاکستان عوام اور پاکستان کی تمام 22 کروڑ عوام مقبوضہ جموں کشمیر کے ایشوز پہ اس وقت دل کے خون کے آنسو رو رہے ہیں. لیکن میں بات کرتا ہوں حکومت وقت کی، حکومت وقت جو عمران اس کی لیڈر ہے، کشمیر ایشوز پر